जो हमारा प्रोसेसर होता है वो सिग्नल देता है साउथ ब्रिज को, और फिर क्लॉक बनता है, उसके बाद बायोस का नंबर आता है और फिर रैम का। ठीक है, अब हम देखेंगे ये जो डिजिट्स होती है इनसे कैसे चेक किया जाएगा मदरबोर्ड। ठीक है, इसमें क्या क्या प्रॉब्लम आती है देखिए दोस्तों, एक बार मैं सिस्टम को स्टार्ट करता हूँ। देखिए नंबरिंग आई, लगभग 7-8 बार हमारे जो ये है सिक्वेंस नंबर का ये चेंज हुआ है। मैं एक बार दोबारा देखिए दोस्तों, देखिए 1 2 3, देख रुक रुक के चेंज हो रहे हैं। ठीक है, लगभग 7-8 बार चेंज हो रहा है। ठीक है, तो दोस्तों आपने देखा हम अब तक मदरबोर्ड चेक कर रहे थे सीक्वेंस के हिसाब से कि हमारे जो डायग्नोस्टिक कार्ड में कितने बार कोडिंग चेंज हुई और कौन सी लाइट ऑफ है कौन सी लाइट ऑन है, इससे हम पता कर रहे थे कि मदरबोर्ड में शॉर्टिंग है या नहीं। बट आज हम आपके लिए प्रॉपर कोडिंग लाए हैं कि जिससे आप पता कर सकते हो कि कौन सा कोड आया है, उससे क्या प्रॉब्लम होगी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों देखिए ये हैं इसके कुछ कोड्स। दोस्तों इसमें हर वो कोड दिया गया है जो आपके डायग्नोस्टिक कार्ड में आता है, जिससे आपको पता चलता है कि हमारे मदरबोर्ड में क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों इसको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना, और अगर आपको समझ में नहीं आए तो 2 या 3 बार भी पढ़ना और अपनी जो रिपेयरिंग का है वो मज़ा लेना। थैंक यू।